श्वास लेते समय आवाज आने का क्या कारण है? तो देखिए, श्वास लेते समय आवाज आना, जिसे हम घरघराना भी बोलते हैं, तो श्वास लेते समय घरघराना जिसे हम बोलते हैं, यह कई कारणों से हो सकता है, जैसे कि अस्थमा या फिर सीओपीडी। सीओपीडी के मतलब है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, या रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन और एलर्जी। इसके वजह हो सकते हैं जिसके वजह से आप श्वास लेते वक्त घरघराना या आवाज आना हो सकता है। कौन कौन सा? तो अस्थमा मतलब दम्मा, उसके बाद सीओपीडी, सीओपीडी को फुल फॉर्म में बोलते हैं क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, और रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन मतलब श्वसन तंत्र में संक्रमण, और एलर्जी के वजह से ऐसा देखा गया है। अस्थमा में श्वास की नली में मतलब जो रिस्पिरेटरी ट्रैक होता है उसमें सूजन और संकुचन के कारण आपको घरघराहट हो सकती है अस्थमा में। उसके बाद सीओपीडी मतलब क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज में लंग्स की जो नली होती है, इसमें ध्यान देने वाली है कि अस्थमा में जो होती है वो श्वास की नली, और जो सीओपीडी होता है उसमें लंग्स की नली में रुकावट, ऑब्स्ट्रक्शन या संकुचन होता है, जिससे श्वास लेने में आवाज या घरघराहट हो सकती है। रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन में जैसे कि ब्रोंकाइटिस हो गया, निमोनिया हो गया, यह सब डिजीज में आपको श्वास लेते समय घरघराने की आवाज आ सकती है, या श्वास लेते वक्त आपको आवाज सुनाई दे सकती है।